हेलो भाई, कैसे आप सभी लोग। वेलकम टू ऑल इन माय यूट्यूब चैनल NS कोटा राइडर। तो भाई ये मेरे यूट्यूब चैनल का पहला व्लॉग होने वाला है, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ और नर्वस भी। और एक और वजह से मैं एक्साइटेड भी, एक और चीज़ है जो कि है भाई, मैं अभी पहले व्लॉग में भाई अपने NS के अंदर न्यू एकरा पोइक का फुल सिस्टम एग्जॉस्ट लगाने जा रहा हूँ, जो कि भाई बहुत ज़्यादा अमेजिंग होने वाला है। तो भाई बिना देरी करे चलते हैं और डलवाते हैं अपने न्यू एग्जॉस्ट को। इस चीज़ के लिए मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ और अभी मैं अपने छोटे भाई के साथ जा रहा हूँ एग्जॉस्ट डलवाने के लिए। तो वो भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो, चलते हैं न्यू एग्जॉस्ट डलवाना है। और भाई ये मेरे यूट्यूब चैनल का पहला व्लॉग भी है, तो भाई अगर इसमें आपको कुछ लगता है किसी चीज़ की कमी या कुछ गलती हो तो भाई कमेंट ज़रूर करिएगा। जिसको कुछ भी गलत लगा होना भाई कि इस चीज़ में ये बोलना चाहिए था या कुछ भी, तो भाई कमेंट करना, छोड़ के जाना कमेंट, ताकि अपन आने वाले वीडियोस में उस चीज़ को सही कर सके। वॉइस हो या कुछ भी हो, बता के जाना। और जिसको भाई ये वीडियो पसंद आएगी लाइक करना और सब्सक्राइब भी करना भाई, सब्सक्राइब करना मत भूलना, ठीक है भाई। फुल सिस्टम एकरा पोइक का एग्जॉस्ट होने वाला ही है, तो जल्दी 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 भाई। मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ अपने नए एग्जॉस्ट के लिए। भाई बहुत मेहनत की थी, फाड़ दिया था स्टैंड में तो अभी मुझे थैली में लेके जाना पड़ रहा है। फुल सिस्टम स्टेनलेस स्टील का होने वाला भाई, ये टाइटेनियम का नहीं है। टाइटेनियम का भाई अपन खुद अपने लिए मॉडिफाई करवाएंगे टाइटेनियम का। तो अभी तो भाई इसी से काम चलाते हैं और देखता है इसका, बस कुछ ही दूरी पर है, चलते हैं। ये मेरा छोटा भाई ये भी बहुत ज्यादा एक्साइटेड है भाई। पहले था ये मजाक में ले रहा था कि भाई एग्जॉस्ट से थोड़ी आ सकता है वो, और अब खुद एग्जॉस्ट डलवाने। तो देखते हैं। तो अभी आ गए हम मोटो मार्वल पे और डलवाएंगे अपना एग्जॉस्ट। ड्यूक 250 या 390? 200 ड्यूक 200। कौन सा एग्जॉस्ट साउंड सुनाना एक बार? ये रिडिकुलर लगेगा प्रॉपर साउंड। एकरा पोइक का ही है। साउंड देखते हैं भाई, साउंड कैसा आएगा इसके अंदर। बहुत बढ़िया साउंड है इसका भी। ये डीबी किलर लगे हुए इसलिए। हाँ, विदाउट डीबी किलर और शानदार आएगी फिर तो। इसमें कौन सा? अच्छा, इसमें तो स्टॉक एग्जॉस्ट है। डीबी किलर लगा रखे हैं और वो आज पुलिस वाले दिखते हैं, इस्तीफा दो। और क्या सॉफ्ट साउंड हो जाता है, जब तो एकरा पोइक बहुत अच्छा लगता है भाई। वो एसी प्रोजेक्ट में फटती आवाज उसमें नहीं आता डीबी किलर, और तब बेकार। ये इसके डीबी किलर खोल नहीं सकता मैं। एक बार साउंड सुन लेते थे क्या यार इसके। बढ़िया साउंड है यार, एक बिना स्टॉक के बढ़िया साउंड है इसकी। भाई बहुत तगड़ा साउंड आ रहा है विदाउट एग्जॉस्ट। कर दी वन। हाँ दे दी, कर दी ना, दे दे भैया को। तो अभी ना भाई मैं करने जा रहा हूँ अपने एकरा पोविक का कोल्ड स्टार्ट। न्यू एग्जॉस्ट लगाने के बाद ये मेरा पहला कोल्ड स्टार्ट होने वाला है। तो देखते हैं साउंड कैसी आती है कैसी नहीं आती है। तो चेक करना गाइस और बताना कैसी साउंड आ रही है कैसी नहीं आ रही है। तो मैंने कल लगवाया था एग्जॉस्ट और आज मैं उसका न्यू कोल्ड स्टार्ट करने जा रहा हूँ। पहला कोल्ड स्टार्ट है मेरा, तो देखते हैं साउंड कैसी आती है। चले भाई चले भाई, अपनी न्यू बाइक, मतलब बाइक तो न्यू एग्जॉस्ट फुल सिस्टम एकरा पोविक का एग्जॉस्ट। तो देखते हैं भाई कैसा साउंड आने वाला है कोल्ड स्टार्ट में। स्टार्ट करते हैं।
हो जाना देता है, फिर सुनते इसका साउंड। भाई कोल्ड स्टार्ट में साउंड बहुत अमेजिंग आ रहा है। अभी थोड़ी सी क्या है, बाइक ठंडी है, गर्म होने के बाद देखते हैं प्योर साउंड इसका क्या रहता है। 2 मिनट में बाइक गर्म हो जाएगी बाइक, तो देखते हैं। तो अभी ना भाई बाइक पूरी तरीके से गर्म हो चुकी है, अब सुनते हैं इसका साउंड। साउंड तो बहुत अमेजिंग है। तो बस गाइस आज के लिए तो बस इतना ही। मिलूंगा जल्दी आपसे नेक्स्ट व्लॉग में। और गाइस सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलिएगा, कमेंट करना भी मत भूलिएगा। जो भी चीज़ की आपको कमी लगे हो बताइएगा कमेंट में। अगले वीडियो में, अपकमिंग वीडियोस में आपको सही मिल जाएगी वो चीज़। तो गाइस अगली वीडियो बहुत जल्दी रिएक्शंस व्लॉग पे आने वाली है, तो देखते हैं भाई। आज के लिए तो बस इतना ही भाई। सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलिएगा। गुड बाय गाइस।